सर्दियों की वजह से या पॉल्यूशन की वजह से आपके गले में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, बहुत ज़्यादा पेन है और बहुत ज़्यादा कंजेशन है, तो आप ये छोटा-सा उपाय कर सकते हैं। आपको लेना है एक देसी अमरूद पका हुआ और इसे गैस के ऊपर अच्छी तरीके से भूनना है। करीबन 15 से मिनट अच्छी तरीके से भूनने के बाद जब ये पूरी तरीके से पक जाए, तो आपने इस अमरूद को गरम-गरम चम्मच की सहायता से खाना है। आप 1-2 बारी करके देखिए, आपको ये गले के दर्द में आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी और ये पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा। ये उपाय ज़रूर करके देखिएगा।